क्या आप भी अपने बाबू को हीरा डायमंड गिफ्ट करना चाहते हैं? क्या? अरे बुढ़ा तू चुप। तो सुनो भाई, धरती छोड़ो और सीधा सैटर्न पर चले जाओ। जी हाँ, हमारे सोलर सिस्टम में जुपिटर और सैटर्न ऐसे प्लैनेट्स हैं जहाँ पानी की नहीं बल्कि असली हीरो की बारिश होती है। वहाँ के बादलों में इतनी बिजली कड़कती है कि हवा में मौजूद कार्बन सख्त होकर ग्रेफाइट बन जाता है और प्रेशर की वजह से गिरते गिरते हीरा बन जाता है। मतलब वहाँ हीरो के ओले गिरते हैं। अब आप अपने बक्से लेकर वहाँ पहुँचे, इससे पहले सुनो, वहाँ की गर्मी आपका पकौड़ा बना देगी। और वैसे भी वहाँ से हीरा लाने से अच्छा आप अपने बाबू को सॉरी बोल दो। रुक, पकड़ मारो जो, पकड़, बहुत सारी पकड़ ले बहन के लौड़े। रुक तेरी बहन, ले मादर की